وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين ومولانا ومولى السفلين محبوب رب المشرقين والمغربين أبي الفاتن محمد على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين فلعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال حق سبحانه وتعالى في قرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون صلوات الله عليه وسلم محترم بزرگان عزیز تاجداران حلقہ سواران امام مظلوم کربلا ماتمداران سید الشہداء سب سے پہلے آپ تمام حضرات سے دستبستہ گزارش کی جاتی ہے کہ اگر یہ مائک کے ذریعے آپ کے کانوں تک آواز پہنچ رہی ہے تو خدا کے لیے اپنی زبان سے نکلتے ہوئے جملوں کو تھوڑی دیر تک کے اپنے ذہن میں گرفت دے کر رکھے اس لیے کہ ہم جانتے ہیں آپ نے ایک طویل سفر طے کر کے یہاں پر حاضری دی ہے آپ کا بہت احسان ہے اور بہت شکریہ ادا کرتے ہیں انجمن دست حیدری کے جانب سے یہ تمام تر جتنے بھی بڑے اور چھوٹے ممبران آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ آپ کی خدمات کے لیے اس لیے رکھے گئے ہیں کہ آپ کو کسی بھی چیز کی کوئی بھی ضرورت محسوس ہو رہی ہے تو آپ ان سے سوالات کر سکتے ہیں ان سے پتہ کر سکتے ہیں یہ آپ کی مدد فرمائیں گے اس لیے کہ یہاں پر جو کوئی بھی انتظامات کیے جاتے ہیں سب سے پہلے اپنے ذہن عالیہ میں یہ چیز محفوظ رکھنا کہ دیکھیے اگر کسی کے گھر سے ایک جنازہ نکلتا ہے تو خدا کی قسم اس کی کیفیتیں بدل جاتی ہیں اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کے محسوس کرنا مصائب سننے کی چیز نہیں ہے مصائب محسوس کرنے کی چیز ہے لیکن اس سے قبل کہ میں مصائب کا آغاز کروں بس ایک نعرہ میں لگاؤں آپ مل کر یہ آقا حسین کی ماں جو جنت البقیع سے آپ کے درمیان میں آ کر کھڑی ہے بس اپنے ہاتھ پہ اٹھا کر اپنی اپنی حصے کی نوکری ان کی بارگاہ میں درج کرا لینا تاکہ دشمن باطل کو پتہ چلے کہ علی والے کہیں پہ جمع ہو گئے ہیں علی والے کہیں اکٹھا ہو گئے ہیں میں صرف آپ سے مزاج سے جڑنے کے لیے عقائد سے عقائد کو جوڑنے کے لیے ذہن سے ذہن کو جوڑنے کے لیے بس ایک شعر پڑھوں گا اس کے بعد انشاءاللہ نعرہ اور پھر ربط مصائب اور آپ کی رحمتیں ختم کروں گا بس مل کر یہاں سے احساس دلا دیجئے گا ذرا ذرا سا اگر میری آواز آپ کے ذہن عالیہ تک پہنچ رہی ہے تو آپ ایسے راستہ بنا لے کہ وہاں سے یہاں جانے والے آدمیوں کو ذرا برابر سا سکون مل جائے اور تھوڑا تھوڑا سا آپ اپنے آپ میں فاصلہ کر لے اس لیے کہ جب تابوت نکلے گا تو مجھے میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوگا کہ میں آپ کو سمجھا سکوں آپ کو بتا سکوں بس ذرا ذرا سا فاصلہ کر لے اس لیے کہ تابوت نکلے تو اطمینان کے ساتھ میں آپ زیارت کر لیجئے گا اور خیال رکھنا ذرا برابر بھی ایک دوسرے کو آپس میں گرانا نہیں ہے ایک دوسرے کی توہین نہیں کرنا ہے آقا حسین سب کے مولا ہے اور سب کو اس طریقے سے بوسا دینا ہے جس طریقے سے بوسا دینے کا حق ہے ایسے نہیں کہ آپ کو تابوت چومنا ہے اور کوئی ضعیف ہو کوئی جو ہے لاچار ہو جو آقا حسین تک نہیں پہنچ سکتا اسے آپ کو سہارا دے کر آگے بڑھ کر بتانا ہے آئیے پہلے آپ کے مزاج کا ایک شعر پڑھ دوں میرے ساتھ مل کر بتائیے گا ہاتھ سے ہاتھ ملا کر اگر آپ کے عقیدے کا شعر ہو لوگ کہتے ہیں یہ شیعہ چاہے جہاں دیکھو ایک ساتھ نظر آتے ہیں یہ سال بھر چاہے جہاں ہو ان کی تعداد شمار نہیں کی جاتی ہے لیکن جیسے ہی ایام عزا کا چاند فلک پہ نمودار ہوتا ہے یہ آپس میں چوراہے پہ گلیوں میں سڑکوں پہ اکٹھا ہو کے بتاتے ہیں ہم کل بھی ایک ساتھ تھے ہم آج بھی ایک ساتھ ہیں ہم قیامت تک ایک ساتھ رہنے والے ہیں شیر پڑھ رہا ہوں آپ کے مزاج کا ایک ساتھ چل رہے تھے بہتر ملا کے ہاتھ میرے ساتھ سنے مصرا پہلے اس کے بعد نتیجے تک چلے ایک ساتھ چل رہے تھے بہتر ملا کے ہاتھ جو یہ یقین رکھتا ہے کہ ہم ہاتھ ملا کے چل رہے ہیں ہم نے آپس میں کوئی اختلاف والی باتیں نہیں کی ہے وہ ہاتھ بلند کر کے بتایا کہ آپ آج بھی جڑے ہوئے ہو چاہے فکر کتنے بھی ہو جائے ایک ساتھ چل رہے تھے بہتر ملا کے ہاتھ فوج یزید بھاگ رہی تھی چھڑا کے ہاتھ ایک ساتھ چل رہے تھے بہتر ملا
के हाथ फौज यजीद भाग रही थी छोड़ा के हाथ। मैं पूरे मिसरे नहीं पढ़ूंगा, बस आपके सैन को मुतमइन करने के लिए खड़ा हुआ हूँ। आपका एक छोटा सा नौकर और वकील होने की हैसियत से यहाँ खड़ा हूँ। एक शेर और पढ़ के देखता हूँ, शायद के मिसरों में आप जुड़ जाए। अली के चाहने वालों को कोई डर ही नहीं। मेरी माँ बहनों में सुना सुन रही है, लेकिन जवान आगे बढ़कर ये बता देना कि तुम्हारे मिजाज का शेर है। अली के चाहने वालों को कोई डर ही नहीं, मगर यजीद के बच्चों को ये खबर ही नहीं। नहीं पहचाने सुना चाहे जवान भी हाथ उठा दे। बाद में कुछ सुनने वाले और कुछ पढ़वाने वाले ये कहेंगे फिर से वक्त आपने ज्यादा ले लिया, क्या करूँ, एक माहौल बनाना पड़ता है। अगर किसी के यहाँ से एक ताबूत निकले तो वो दिन भर परेशान होता है। हमें तो पूरे पूरे इंतजाम देखने होते हैं, पता नहीं कितनी सारी अंजुमने रात भर आने के बाद सीना जनी करेंगी, आका हुसैन की बारगाह में खिदमत पेश करेंगी, लेकिन जुड़ते चले जाए इस दूसरे मिसरे पे आखिरी आदमी तक के जुड़ के ये बता देना कि हम है कि जो कब्रों में भी पड़ेंगे अगर मरने के बाद चले जाएंगे तो अगर वक्त का इमाम आवाज देगा तो हम लब्बैक कहते हुए उठेंगे। मैं तुम्हारे मिजाज का शेर पढ़ के देखता हूँ, मेरी माँ बहनों की कैद नहीं है, सारे हाथ उठा के बता। अरे एक ताबूत निकल जाए तो वो इंतजाम में कोताही हो जाती है। अरे कभी कफन मिलता है कभी कफन नहीं मिलता है, लेकिन क्या करे हम तो मजबूर इतने थे। हमारे यहाँ पर एक ताबूत नहीं बल्कि 18 जनाजे एक दिन में निकाले गए। एक दो जनाजे अगर होते तो हमें चले इस्तेमाल में से करना जैसे इस्तेमाल करने का हक है। अरे अपने अपने घरों को तो जाओ, जब कभी तुम अपने घर से निकलते हो तो तुम्हारी माँ तुम्हारा इंतजार करती है। अरे हमारा बच्चा गया जुलूस में, अरे खैरियत से वापस आ जाओ, अरे आगे नहीं के करबला में तो आओ। अरे अकबर बैठे करबला में एक बहन सुबरा। जरा सी देर के लिए ख्याल रखना, इसलिए के ताबूत जब तुम्हारे करीब से गुजरे ना अपनी आंखों को तशना ना रखना। ऐसा ना हो मेरी माँ बहनों के लिए भी एक फिक्र आज कर दूं, अगर आपके दरमियान में कोई छोटी सी बच्ची हो छोटी देर के लिए उसका ख्याल रखना, कहीं ऐसा ना हो आप उसे गैर जान के किनारे खा ले। लेकिन नजर से आई हुई एक जन्नतुल बकी से आई हुई एक ऐसी बीवी है जिसकी तो कोई बंगला दे तरतीब के साथ इत्मीनान के साथ ताबूत निकालने हैं। ये पहला ताबूत था हजरत जाफर इब्ने अकील का, ये दूसरा ताबूत है हजरत अब्दुल्ला रहमान बिन अकील का, ये तीसरा ताबूत है हजरत मोहम्मद बिन अबी सईद इब्ने अकील का। आपने ये तीनों ताबूत के मैंने जितनी तेजी से फिक्रे अर्ज किए आपने समाप्त कर लिया। जरा सी देर के लिए अपने दिल को करबला पे लेकर चलो। तुमने तो इत्मीनान के साथ सुना मेरी बात है, इस्तकबाल कर ले। खुदा की कसम ये बेटियां जो होती है ना ये जनाजे की जीनत होती है। सुन लिया पुत्रा तुमने, कयामत टूट जाती खुदा की कसम। अगर औलाद वाले हो, अगर बेटियां वाले हो, अगर माँ की चादर की हिफाजत करना जानते हो, इस जमाने में तुम जिन दिन भर जाकर सेहत बनाते हो, मुझे बताओ एक जमाने के लिए फिक्राज करो, ताबूत अपने मकाम पे रोको। मैं देखना चाहता हूँ किन आंखों में आंसू नहीं होते हैं। आका हुसैन को रोने आओ। अरे आका हुसैन को इस अंदाज में अलविदा नहीं किया जाता जिस अंदाज में तुम अलविदा करना चाहते हो। अरे ये कायनात का सबसे बड़ा अमीर है, तुम अपने दिलों पे हाथ रख के बताओ, मुहर्रम का चांद जब फलक पे नमूदार हुआ था तो तुमने ये कैफियत महसूस नहीं की थी कि अब आरश वाले हमारे घर में आके रह रहे हैं। लेकिन अब जब ताबूत निकल रहा है
بناتے ہو, کس لیے بناتے ہو؟ ایک ایک زبان کی ذہن اور فعل کی آمادگی کے ساتھ کہہ رہا ہوں, آہستہ آہستہ سے طویل سفر ہے. رو رو کر اگر آنکھوں سے خون بھی نکل جائے نا تو حسین کی مصیبتوں کا حق ادا نہیں کر سکتے. جو مانتا ہے کہ حسین پہ اتنے ظلم ڈھائے گئے کہ ہی ناظروں سے حسین کے جسم ناظرین پہ 1900 تیر لگنے کے بعد بھی ہمارے لیے آنسو حسین کے زخموں کا مرہم نہیں بن سکتے, وہ آنکھیں رو کر بتائے اجر کمر اللہ اجر کمر اللہ. میں دیکھ رہا ہوں یہ طویل تعداد یہاں سے وہاں تک کے میری مائکے میں آئی ہوئی, ایک ایک تابوت کا احترام کر رہی ہے, ایک ایک تابوت کا بوسہ لے رہی ہے. ارے اپنی صحت بناتے ہو, کیوں بناتے ہو؟ ایک ایک جوان اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہے گا اس لیے صحت بنائے تھے کہ ہماری نگاہوں کے سامنے بیٹا جوان ہو, برداشت کر کے بتاؤ اگر بہن عطا کیا آقا حسین نے. مجھے سنو گے؟ لو سن کے بتانا پھر ذرا. اپنی صحت بناتے ہو کس لیے بناتے ہو؟ ایک ایک جوان یہ کہے گا صحت اس لیے بناتے ہیں کہ چوراہے پر, گلیوں میں, سڑکوں پر کوئی ایسا نہ ہو کہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہماری ماں بہنوں کے سروں سے چادر چھن جائے. سن لیا فکر؟ ارے ایک ایک جوان بھائی عباس رمضان تمہیں قوت عطا کرے, اس لیے صحت بناتے ہو کہ اپنے بہنوں کی رضاؤں کی حفاظت کر سکو. ارے ذرا سی دیر کے لیے کربلا اس تابوت کا بھی استقبال کر لینا. اس بات کا خیال رکھنا اپنے وطن میں کھڑے ہو کر ایک غریب الوطن کے تابوت کو بوسہ دینے کے لیے آئے ہو. یہ وہ تابوت ہے اولاد مسلم ابن عقیل کے, حضرت عبداللہ بن مسلم, حضرت محمد ابن مسلم. یہ وہ تابوت ہے کہ جنہوں نے کربلا میں امام حسین کے سامنے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. آپ نے سن لیا ہے ایک ایک تابوت کا احترام کے ساتھ میں. یہ سارے عزادار امام حسین ہیں, ان لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہو, ہم نے انتظام میں کمی کی ہو. پھر سے آپ سے دستیادر جوڑ کر معذرت کر رہا ہوں, لیکن خلوص شرط ہے. اس بات کا خیال رکھنا ہم نے تابوت نکالے اس لیے ہے اپنے آقا زادوں کو الوداع کہہ لو. ارے اگلے برس بچو گے تو پھر سلام کر لینا. یہ ہے تابوت تمہارے سامنے. اب آپ کے سامنے تابوت آ رہا ہے اولاد حضرت امام حسن بن علی علیہ السلام کا, حضرت ابو بکر بن حسن بن علی, حضرت عبداللہ بن علی, حضرت عبداللہ بن حسن بن علی کا یہ تابوت ہے. ایک ایک تابوت کو اطمینان کے ساتھ یہ جو جوان اور بچے تابوت اٹھائے ہیں یہ خیال رکھے آپس میں ایک دوسرے کے لیے لگ نہ جائے, فاصلہ رکھے, اس لیے کہ ایک تابوت میں دوسرے تابوت میں کسی کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. ہم نے یہ تابوت کا انتظام کیا ہے آپ کے سامنے, بس کچھ اور تابوت رہ گئے. لیکن کیا کروں, میرے دامن میں وقت نہیں ہے. بہت تیزی کے ساتھ ایک فکرہ عرض کرنا ہے. آپ میں سے اتنے زیادہ لوگ کھڑے ہیں, میں نے جوانوں کا یہ دیکھنا ہے. لوگ کہتے ہیں آپ کے وہاں جب کبھی مصائب ہوتا آپ کی مائبے میں بہت رویا کرتی, لیکن آپ کے جوان آنسو نہیں بہایا کرتے. میں پڑھ دوں ایک فکرہ, ارے آقا حسین کا سب سے بڑا سلام قبول کرو, اس لیے کہ شکر میں رہا کرو آقا حسین آج بھی اتنا سخی ہے. ارے جس کی اولادوں کو کل کربلا میں ہدا نصیب نہیں ہوئی تھی, آج آقا حسین نے اپنے روزوں سے اتنی سال آزاد تقسیم کر دی ہے. ارے عورتیں تو عورتیں, ارے مردوں کے پاس بھی آج رضا موجود ہے. اجر کمر اللہ اجر کمر اللہ, خدا کو ایک دم نہ دے. سرا امام مجنون نے کربلا کے یہ جو سال آزاد اپنے دوست میں رکھے ہو نا, کیا چاہتے ہو؟ یہ سال آزاد کس لیے رکھی ہے؟ آقا حسین نے تمہیں پڑھنا دیا ہے. ارے آقا حسین نے بتایا ہے, ارے کل ہم کربلا میں مجبور تھے لیکن آج تم مجبور نہیں ہو. ارے جب کبھی نگاہوں سے تابوت نکلتا ہے ہماری مائیں بہنیں تابوت میں رضا لائیں گی ہے. ارے حسین کل کربلا میں ہوتے تو جا
रोते थक जाया करो ना, जब ये कैफियत महसूस होने लगे तो तुम थक गए, अब कलेजे में ताप नहीं है तो महसूस किया करो हुसैन की चार बरस की यकीना। सुन लिया मेरा खुदा की कसम, मुझमें पढ़ने की शक्त नहीं है मौला हुसैन जानते, मैं सुबह से लेके अब तक के आका हुसैन का जिक्र कर रहा हूँ, मुसलसल इतनी मल्ली से पढ़ चुका, मुझे दर्द हो रहा है लेकिन मैं महसूस कर रहा हूँ फिर कभी अर्ज करूंगा ये हुसैन की यतीमा है। जब कभी चलते चलते जनाब सकीना सहम कर डर कर घबरा कर तमाचे का खौफ याद करके जनाब सकीना खड़ी होती थी ना तो एक मरतबा महसूस करती थी भाई सज्जाद आ रहा है, एक मरतबा देखती थी कि सैयद सज्जाद आ चुके, सैयद सज्जाद के करीब अपने कदम बढ़ाती और बढ़ाने के बाद कहती भैया सज्जाद अभी उससे चला नहीं के ये चार ताबूत आपके सामने भेजे तो गए हैं लेकिन दो जुमले एक का जिक्र छोड़कर आपके सामने अर्ज करने, आप इत्मीनान के साथ बोझा लेकर इस ताबूत को आगे बढ़ने दे। लेकिन जवान जहां कहीं भी हो इस बात का ख्याल रखना कि एक वाहिद माँ करबला के मैदान में ऐसी थी जिसे शादी से पहले लोग उम्मुल बनीन के नाम से जानते थे। सुनिए फितरा खुदा की कसम इस्तेमाल करना चाहिए था इसलिए कि करबला के मैदान में तो और जितनी भी माँ हैं उन सब की गोद गिरी है लेकिन मैदान एक ऐसी बीबी है कि जिसकी गोद भी करबला में उतर गई जिसकी मांग भी करबला में उतर गई। खुदा को कोई गमला दे शाहजमा में मजनू में करबला के रिवायत के आखिरी जुमले बस ये ताबूत रह गए हैं, अब जितने भी ताबूत आपके सामने आने हैं वो दिल दहला देने वाले ताबूत है। मैं कहूंगा दो मिनट के लिए बस ये जो लोग सुन रहे हैं इत्मीनान के साथ ये अगर आ रहे तो आप खुद बता दें ये बोरी ऐसा छुनू नहीं है, मेरी जवान आवाज सुन रहे हैं तो इत्मीनान के साथ में ये ऐसा माहौल लगे कि कोई ताबूत निकल रहा है, ऐसा महसूस तो करो कि हमारे घर में मैयत हुई है, ऐसा ख्याल तो करो कि आका हुसैन विदा हो रहे हैं, कोई चेहरे पे हंसी नहीं होना चाहिए, अरे तुम्हारी हंसी की जमानत हुसैन ने ली है लेकिन हुसैन पे रोकर हुसैन की औलादों पे रोकर अपनी हंसियों को बरकरार रखने की कोशिश किया करो इसलिए कि यही लोगों पे मुस्कान देते हैं। सुन लिया सारे ताबूत आपके दरमियान से निकल गए, आपने सारे ताबूत का बोझा लिया, अब मैं जिस ताबूत को आपके सामने ला रहा हूँ वो ताबूत ऐसा ताबूत है कि आपको इस्तकबाल करने की जरूरत नहीं होगी, आप बस इतना महसूस करना कि करबला के मैदान में जितनी भी मुसीबतें उठाई गई हैं इन सारी मुसीबतों को इकट्ठा करके आखिर में इमाम हुसैन के जिगर पे लाके मारा है जाने वाले एक ताबूत का जिक्र करना है। ये ताबूत ले है, अगर आवाज सुन रहे तो ये ताबूत बाहर ले आए, इसके बाद आपके सामने ताबूत आने वाला है, ताबूत है जिसका नाम हजरत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह हजरत ओन बिन अली है। चलिया आपने फिकरा हजरत ओन मोहम्मद के ताबूत है, ये ताबूत आप महसूस नहीं कर सकते लेकिन मैं एक फिकरा पढ़ना चाहता हूँ। जवानों ख्याल रखना अब तक के आपने जितना भी गिरिया किया है मौला आपको कबूल फरमाए, इन रोने वालों को कबूल फरमाए जिसने जिस एतबार से इस अंजुमन में खर्च किया है जान के एतबार से माल के एतबार से मौला ये सारा नजराना कबूल करे, तुम्हारी दौलतों में बरकत अता फरमाए। इतनी दुआ के बाद कह रहा हूँ जब ताबूत उठाते उठाते हम जैसे जवान बाजू हमारे थक जाते हैं ना तो करबला पहुंच जाया करो और आका हुसैन को याद किया करो, जब आका हुसैन करबला में कदम रखते थे और कभी आने मोहम्मद के ताबूत उठाते थे तो एक मर्तबा तेरे खैमा पर खड़ी हुई इन बच्चों की माँ कहती थी अरे हुसैन ये गुलाम ना दे ये जहां
मेरे सज्जाद के करीब आया और मैंने देखा हर बीबी को देखा कि वो ताबूत पे अपने आप को गिरा के रो रही है। ये दो बच्चे के लाशे किसके हैं कि दिल पे कोई रोने वाला नहीं है? अरे इसलिए सज्जाद कहते हैं, अरे ऐसा नहीं कि ये कहता है, अरे मैंने देखा है, अरे ये ताबूत उन बच्चों का है कि जिनकी माँ ने हुसैन से वादा किया था कि जब तक जिंदा रहूंगी तेरे बच्चों पे नहीं रोऊंगी, बस हुसैन पे रोती रहूंगी। ये है उन मोहम्मद के ताबूत, आंसुओं के साथ इसे भाग करना। ये लेकिन ये ताबूत ख्याल लिखना कि किसी को कोई अहमियत ना हो। अब आपके सामने ताबूत आने वाला है। अब तक हुसैन जब करबला में गए हैं तो आले मोहम्मद की लाश उठा के लाए और खेमे में लाकर मेरी तरफ जवानों सदा के लिए इन सारी अनाजों पर रहमत नाजिल हो। आप दो फिक्रे उनसे चले जाए, लेकिन जब सारे लाखे लाकर रखे गए हैं ना, तो फिक्रे में ये मिलता है कि हर बीबी ने अपने आप को अपने मरने वाले के सरहाने में बैठ कर गिरिया पेश किया है। लेकिन तारीख के जुमले है, एक बीबी ऐसी नजर आई है, अरे इनमें फरवा, जिसने हुसैन से शिकायत की थी, अरे हुसैन मुझे ये बता दे मेरे बच्चे का सरहाना कहाँ है? जवान अपने कलेजों को संभालो, इसलिए कि अब तक के जितने ताबूत आए हैं उन ताबूत में किसी ताबूत में तुमको ये नजर नहीं आया होगा कि किसी के सीने में बर्छी की अनु लगी हो। अरे कोई ताबूत ऐसा नजर नहीं आया होगा जिसके सीने में बर्छी की अनु लगी हो। एक वाहिद ताबूत है जनाब अली अकबर का जिसके सीने में बर्छी की अनु। अरे अपने रुमाल में जगह मिल जाए। रिवायत के फिक्रे हैं, अब
आपने जिक्र सुना, आपने दुनिया किया है। अल्लाह तक की सदा बुलंद हुई, सकीना दौड़ती हुई आई है और गाजी के पास आने के बाद कहती है, अब जान मैंने बच्चों से कहा है, अब बच्चे घबराने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि मेरा अम्मू जा रहा है। अब कोई प्यासा नहीं रहेगा, अब किसी को प्यास की शिद्दत से मरना नहीं है। आखिरी दो ताबूत रह गए हैं, अब तक के जितनी ज़हमतें उठाई है, मैं दस के अदब जोड़ के कह रहा हूँ कि बस दो ताबूत और है। आंखों के फराद को गाजी अब्बास रमजान के सबके में ऐसे मिटने न देना, इसका सिला लेने में से मिलेगा। रिवायत के फिक्रे हैं, एक माह है, क्या इत्मीनान के साथ सुनना, एक माह है तो जो दर खेमा पर खड़ी होकर आवाज देती है, अरे साहिबों अगर मारना था तो नबल से मार लिया होता, अगर मारना था तो इंसाफ से मार लिया होता, अगर मारना था तो मैजना से मार लिया होता। अरे जनाबे नवाब कहती है मर्जिया पढ़ते हुए तो मेरे बच्चे पर तीन भाई का तीर लगा, मुझे शिकायत नहीं है, शिकायत इस बात की है कि अरब के लोगों ने कसम खाई थी ये तीर किसी सुना है। इन सारे लोगों के मसायब एक तरफ है, जवानों सुन रहे हो मेरी माँ बहने, इत्मीनान के साथ इस्तकबाल करना, ये है हमारा आखिरी ताबूत जिसका इस्तकबाल करके तुम्हें इजहार दिलाना है कि हुसैन कल तो रो ना सके थे लेकिन आज रोने के लिए इतनी बड़ी तादाद में ये गाड़ी मौजूद है। अगर बीवी के रुमाल में अगर जगह हो तो हमारे आदमी हुसैन के जख्मों को लगाए और हुसैन हमारे लिए दुआ कर ले। अरे हुसैन के जख्मों का माहौल चिल्लत में दिया, खुदा की कसम वो कौन से आंसू होंगे कि जो हुसैन मजलूम के जिसमें नाजलीन के जख्मों का मरहम बन जाए। रिवायत के जुमले हैं, सुनते चले जाओ। अब तक जो और मोहम्मद के ताबूत जब निकले हैं, ख्याल करना इत्मीनान के साथ निकालना ताबूत, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। ज़ियारत इमाम हुसैन इन आए हुए मोमिनों को ज़ियारत करानी है। ख्याल रखना ये छोटा बच्चा जो वहाँ खड़ा है इसके हाथ में आलम गाजी अब्बास है। आप महसूस करते हुए चले जाना, आज भी हमारी माँ अपने बच्चों को गाजी अब्बास के कदमों में दे देती है। आपने महसूस किया ये गाजी अब्बास का आलम देने का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब कभी भी इसके हाथ में आलम देखना तो ख्याल रखना आज भी हिफाजत अब्बास के लिए है। ये सारे ताबूत निकले वाले मोहम्मद के, जितने भी ताबूत के आपने ज़ियारत की है, हर ताबूत के लिए ख्याल रखना कि जितने भी लाशें हुसैन ने उठाए हैं, हर लाशें के लिए एक बारी जिंदा था जिसका नाम हुसैन था। कर लिया इस्तेमाल, कर लिया तुम लोगों ने का इस्तेमाल, और रवायत के जुमले हैं, हुसैन जब भी करबला में गए हैं तो हुसैन ने कभी आने मोहम्मद की लाश उठाई, कभी जनाब कासिम की लाश के टुकड़ों को जमा किया है, कभी अब्बास के कतल हुए जाने को लेकर आए हैं, कभी अब्बास के जाने को लाए हैं, कभी और मोहम्मद के जनाजे उठा रहे हैं, लेकिन रवायत के फिक्रे हैं। अब जब हुसैन जा रहे हैं तो हुसैन एक मरतबा इत्मीनान के साथ लोग इस्तकबाल करके बताओ जवानों, हुसैन की जब मंजिल आई है तो हुसैन आगे बढ़े और पढ़ने के बाद खड़े होते हैं और खड़े होने के बाद एक मरतबा दाएं जानिब देखते हैं, एक मरतबा बाएं जानिब देखते हैं। अभी घोड़ा खड़ा है, एक मरतबा ज़ैनब सवाल करती है, भैया किसे देख रहे हो? भैया किसे देख रहे हो?